भाई तुम्हारा भी ऐसा ही हाल होगा जैसा तुमने इस्लाम का किया। भाई इंसानियत नाम की कोई चीज होती है यार। भाई क्या हो गया? देखो कितना अच्छा आम है। है तो बहुत मीठा। बताओ किसी ने इसको मुंह में फेंक रखा था यार। पेटीएम पर 200 रुपए प्राप्त हुए। साला 33 को इंग्लिश में 33 कहते हैं और साला 22 को इंग्लिश में 22 कहते हैं। तो फिर साला 11 को इंग्लिश में 21 क्यों नहीं कहते? अरे भाई ये क्या लिखा है? किसने पादा है? भाई यार मैंने नहीं पता। ये क्या लिखा है बताओ? किसने पादा है? अरे यार मैंने नहीं पता। अरे किसने पादा है? साले मैंने नहीं पता है, मैंने नहीं पता है, मैंने नहीं पता है। मैं पूछ रहा हूँ क्या लिखा है। अरे भाई ये वही तो लिखा है कि किसने पादा है। गुटका गुटका राज, मैं थूकेगा नहीं साला। अरे सेट यार मोबाइल साला स्विच ऑफ हो गया यार। क्या हो गया? अरे यार मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, 2 दिन से लाइट नहीं आ रही है। तुम्हें पता है क्या? बारिश का मौसम चल रहा है। हाँ तो बारिश होगी 8 बार, तब लाइट जाएगी रात में। हेलो हेलो, प्रणाम सर। प्रणाम प्रणाम प्रणाम। और क्या हाल है? सब बढ़िया। सब बढ़िया? सब बढ़िया। कहाँ हो तुम अभी? अभी घूमने आए हैं। किसके साथ है? गुडुआ है। वो मादर चोत के साथ हो? अंबिया दे, मेरे अंबिया दे। पहले हमने देखी, अंबिया दे। अरे पहले मैंने देखी। गद्दारी कर मेरे, गद्दारी कर सारे। मेरी टाइप तो गद्दारी कर दे जल्दी दे, गद्दारी कर सारे, गद्दारी कर दे जल्दी। पंडित जी जरा मेरा हाथ देके बताइए मेरी जिंदगी में क्या है? बेटा तुम्हारी जिंदगी में आगे 40 साल बहुत कष्टदायक और दुखदायक। पंडित जी आगे क्या होगा? आगे दिखते में इसकी आदत पड़ जाएगी। भाई भाई 10 रुपए दे दो यार, बहुत जरूरी है। 10 रुपए? हाँ। लेकिन कब लौटाओगे? परसों लौटा देंगे। परसों? हाँ परसों पक्का लौटा देंगे। ठीक ठीक ठीक, ये लो। ठीक परसों लौटा देना। परसों लौटा देंगे। ठीक। अरे भाई भाई पैसे लौटा मेरे। ये लो लौटा। पैसे तो ये लौटा नहीं, हमने बोला था परसों लौटा देंगे। पकड़ा। अरे कबूतर उड़, तोता उड़, गेंडा उड़, तीतर उड़, पापा की परी उड़। अबे सालो पापा की परी नहीं उड़ पाती है। हमें थोड़ी ना पता था। अरे कुछ तो बोल, मुंह तो खोल। ए सेमड़ी, ये पन्नी में क्या लेके जा रही? रुक जा, तेरा वीडियो बना दे। बनाना तो क्या करे बोल, बढ़िया नहीं तो। ए खेमड़ी गाली मत दे, मैं तो ये पूछ रहा था मेरे साथ क्रिकेट खेलने चल रही नहीं चल रही? तो लड़ियन में खेले मत तो लड़ियन से। ये खेमड़ी तू गाली दे रही ना, तेरा वीडियो बना दे, तेरे पापा को दिखाऊंगा। फोन नहीं खोद दूं। तेरे बाप को कौन जो फोन डालेगी?